अमरनाथ यात्रा शुरू होने वाली है और जम्मू में यात्रियों की सुरक्षा के लिए जम्मू कश्मीर पुलिस कितनी सीरियस है ये इस बात का अंदाज़ा आपको लग जाएगा जब आपको मालूम चलेगा कि जम्मू कश्मीर पुलिस ने जम्मू प्रांत में 34 यानी कि 34 कैमरास लगाए थे, जिनमें से केवल 5 ऑपरेशनल है और उन 5 कैमरास में भी नाइट डिवाइस नहीं है, जिसकी वजह से रात को वो कैमरास काम करना बंद कर देते हैं। आप मेरे पीछे देख सकते हैं कि ट्रैफिक लाइट्स के ऊपर एक कैमरा लगा हुआ है, ये तो ट्रैफिक पुलिस का कैमरा है। इसी तरह के कैमरास जम्मू कश्मीर पुलिस ने जम्मू में अलग अलग जगहों पर लगाए हुए हैं। इस मुद्दे पर बात करने के लिए मेरे साथ है मेरी साथी श्वेता सप्रू। तो श्वेता, 34 कैमरास जम्मू कश्मीर पुलिस ने लगाए, जिनमें से केवल 5 फंक्शनल है और वो भी रात को काम नहीं करते। इसे आप किस तरह से देखते हैं? जैसा कि हम सभी को पता है कि हम जम्मू कश्मीर में रहते हैं और जम्मू कश्मीर में आए दिन कहीं ना कहीं जम्मू कश्मीर के कोने में जो है आतंकवादी हमले होते रहते हैं, या तो कोई ना कोई ऐसी गतिविधि होती है जिससे कि हमारा जितना भी जो वातावरण है वो जो है कहीं ना कहीं हो जाता है ख़राब। तो इस चीज़ को हम ऐसे देख सकते हैं कि आपको पता है बाबा अमरनाथ जो हमारी यात्रा है वो शुरू होने वाली है और जो आतंकवादियों का मेन वो फोकस होता है वो होता है कि हम जितने भी श्रद्धालु हैं उन पर हमला करें, क्योंकि वो चाहते ये हैं कि जितनी भी ये जो यात्रा है ये जल्द से जल्द बंद हो जाए और लोगों के दिलों में जो है वो खौफ पैदा हो जाए। इस वजह से ये सब कुछ होता है। लेकिन इस चीज़ को आप देखिए कि ये जितनी भी कैमरास लगे हैं, इनकी जो कैमरास जो ये लगे हुए हैं, ये जो मोनिटाइज होते हैं वो होते हैं पीसीआर से। पीसीआर, जी हाँ, मैं इसी पे आ रही हूँ कि इन कैमरास की लाइव फीड जाती है पुलिस कंट्रोल रूम जो कि परेड में है। अगर 5 ही कैमरास काम कर रहे हैं और ये जो कैमरास हैं मैं बता दूं कि 2010 में लगे थे, इन 9 सालों में धीरे धीरे इन सभी कैमरास ने काम करना बंद कर दिया और 34 में से केवल 5 ही फंक्शनल रहे। तो क्या किसी ने कभी देखा नहीं कि ये कैमरास नहीं चल रहे? बलवीर जी, आप जानते ही होंगे कि अगर पीसीआर में सारी मोनेटाइज होती है ये चीज़ें तो आपको पता ही होगा कि जितने भी पुलिसकर्मी वहाँ पे नज़र रखे हुए थे इन कैमरास के ऊपर, उनको तो पता चलता ही होगा कि कौन सा कैमरा कहाँ पे काम नहीं कर रहा है। और हो सकता है वो अपने पुलिस अफसरों को तो बताते ही होंगे ये सब कुछ, लेकिन जानने वाली सबसे बड़ी चौंका देने वाली बात ये है कि जब उन पुलिस अफसरों को पता है कि ये कैमरे जो है काम कर नहीं रहे हैं, तो आज तक उन्होंने इस पर कोई सख्त कदम क्यों नहीं उठाया? एक और चीज़ जो हमें पता चली है सूत्रों से वो ये है कि कैमरा जब खरीदे गए थे तो इनकी मेंटेनेंस का एग्रीमेंट पुलिस ने नहीं किया था। तो ये समझने की बात है ये किस तरह का एग्रीमेंट था कि मेंटेनेंस के लिए आपने एग्रीमेंट किया नहीं है। एक एक करके कैमरास बंद हो रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद किसी को कंप्लेंट नहीं की जा रही, उसके बावजूद कैमरास की मेंटेनेंस नहीं हो रही, कैमरास को रिपेयर नहीं किया जा रहा और 9 साल बीत जाते हैं। और आज जब अमरनाथ यात्रा कुछ ही दिनों दूर है तब लोगों को मालूम चलता है कि कैमरास तो काम ही नहीं कर रहे हैं। अब देखिए कि जैसे आपने खुद ही कहा कि 9 सालों से ये हो रहा है, तो सोचने वाली बात यह है कि पीसीआर में जितने भी लोग हैं वो तो सब कुछ देख रहे होंगे और पुलिस अफसरों तक ये तो सूचना पहुंचती होगी कि कैमरा जो है काम नहीं कर रहे हैं। और जब उन्होंने ये जो मेंटेनेंस का जो जितना एग्रीमेंट है ये साइन नहीं किया, जानने वाली बात ये है कि अगर इन्होंने कोई जो इनका एग्रीमेंट है ये साइन किया तो उन्होंने इसमें ये कॉलम क्यों नहीं रखा कि जब भी कोई कैमरा खराब हो जाएगा तो उसकी मेंटेनेंस वो करेंगे। जिनके हाथों उन्होंने कैमरा लगाए हैं वो इस चीज़ की मेंटेनेंस करेंगे। वो आखिर इन्होंने कॉलम क्यों नहीं डाला? और अगर नहीं डाला है तो इसके पीछे आखिर रीज़न क्या है? जाहिर सी बात है, या तो फिर कोई घोटाला हो सकता है। मैं तो पोप लगना चाहिए इसके खिलाफ कि आखिर ऐसा हुआ है तो हुआ क्यों है, कि इसके ऊपर कोई खास और पुख्ता कदम आज तक लिया क्यों नहीं गया है। और एक और चीज़ है कि जम्मू कश्मीर पुलिस ने एक और चीज़ अनाउंस की है कि 190 नए कैमरास जो हैं वो जम्मू में अलग अलग क्षेत्रों में लगाए जाएंगे। अब 190 नए कैमरास जो लगाए जाएंगे, सोचने की बात ये है कि क्या वो भी काम करना बंद कर देंगे? और वो लगेंगे तो कब तक लगेंगे? क्या अमरनाथ यात्रा जब खत्म हो जाएगी उसके बाद ये कैमरास लगाएंगे और उसके बाद उन कैमरास का फायदा क्या? अब देखिए, सीसीटीवी कैमरा से ना जितनी भी वारदातें होती हैं हमारे जम्मू कश्मीर में, उसकी जानकारी जो है पुलिस अफसरों के साथ साथ आम आदमी को भी पता चलती है। जैसे कि अभी कुछ दिन पहले काला कच्छा गैंग आई थी, दो चोरियां की उन्होंने, जिसकी सीसीटीवी फुटेज जो है वो लीक हो गई। उससे क्या वो थोड़े सतर्क हो गए और उनको पता चल गया कि अगर हम कभी कहीं और भी चोरी करेंगे तो हमारी जो सीसीटीवी फुटेज है वो बाहर निकल सकती है, हम बेनकाब हो सकते हैं। लेकिन इस बात पे भी इन्होंने कुछ नहीं किया। 190 अगर सीसीटीवी कैमरा ये लगा लेंगे तो हमें कोई गारंटी तो ये देंगे नहीं, ना कोई पुलिस वालों को गारंटी ये हमें आम आदमी को देंगे कि ये 190 के 190 कैमरा जो है काम करेंगे। क्या पता ये भी इसी तरह, जैसे कि 34 कैमरास लगे हैं जिसमें से अभी 5 काम कर रहे हैं, क्या पता ये भी आहिस्ता आहिस्ता ऐसे ही बंद हो जाए और जो पुलिसकर्मी ये सब कुछ देख रहे हैं वो फिर से चुप रहे हैं। तो क्या फ़ायदा उन 190 कैमरास के लगाने का
जब उसके ऊपर हमें पता ही नहीं कि उसके ऊपर भी अगर मेंटेनेंस एग्रीमेंट ना हुआ तो उसकी मेंटेनेंस के लिए आके जाएंगे तो जाएंगे कहाँ पर? इस सब के लिए रिस्पॉन्सिबल किसको ठहराएंगे कि मतलब सीसीटीवी कैमरास लगते हैं, खराब हो जाते हैं, मेंटेनेंस एग्रीमेंट्स में घोटाले हैं, और अब जब 190 कैमरास लगाने की अनाउंसमेंट भी हो चुकी है तो कोई डिटेल नहीं है कि कब तक लगेंगे। अमरनाथ यात्रियों की सुरक्षा के लिए जितना जरूरी सीसीटीवी कैमरास हैं, इस सब गड़बड़ों के लिए आप किसको जिम्मेदार ठहराएंगे? इन सब गड़बड़ों के लिए मेरे हिसाब से तो पुलिस अफसर ही जिम्मेदार है, क्योंकि जो देखकर अपनी आंखें मूंद रहे हैं उनसे बड़ी बोलते ना हानिकारक चीज क्या हो सकती है हमारे लिए, कि वो देख रहे हैं अपने पीसीआर में बैठ के कि ये जो कैमरा है ये आहिस्ता आहिस्ता बंद हो रहे हैं। तो आखिर अभी तक वो इस पे कोई खास कदम क्यों नहीं उठा रहे हैं? वो चाहते तो जितने भी उनके लीडर्स हैं उनसे गुहार लगा सकते थे कि हमारी जो ये कैमरा है जरूरी है, हमारे जम्मू कश्मीर की जितनी भी सुरक्षा प्रणाली है उसके लिए काफी ज्यादा जरूरी है, क्योंकि कल को हमें जैसे कि पता है कि आतंकवादी हमले कहीं भी होते रहते हैं और कहीं भी हो सकते हैं, और ना भी हो तो जो आम मरला की जिंदगी में लोगों को दिक्कतें आती हैं, हाँ। कोई एक्सीडेंट हो जाएगा, उसकी सीसीटीवी फुटेज इंपॉर्टेंट होती है। सबूत इकट्ठा करने में सीसीटीवी का एक बहुत अहम रोल होता है। जब सीसीटीवी फुटेज ही अभी हम किसी चीज की नहीं मिलेगी तो हम क्या अनुमान लगा सकते हैं कि कौन अपराधी है कौन अपराधी नहीं है? ठीक है, अब एंड में मैं आपको बता दूं कि ये जो 190 सीसीटीवी कैमरास लगने की घोषणा भी हुई है, ये जम्मू के अलग अलग इलाकों में यानी कि कठुआ, रियासी, सांबा, इन अलग अलग इलाकों में लगेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही। जैसे ही हमें और कोई अपडेट्स मिलेंगी तो हम आपको जरूर मुहैया करवाएंगे। पल्लवी सरीन को इस लाइव अपडेट से दीजिए इजाजत।